الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کچھ عرض و معروض سے قبل آئی ہمارا مل کر انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا ارواح نافذہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا ہدیہ چوک باز بلند پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد عباد الجد والکرم والہل کرام جو بارک وسلم صلاۃ وسلم راڑی کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. عزیزان ملت اسلامیہ، آج کی یہ محفل ہم نے جو منعقد کی ہے، قرآن پاک کی تفسیر ہر اتوار مغرب کے بعد ہوتی ہے، آج تفسیر کے بجائے ہم نے اس محفل کو منسوب کیا خواجہ خواجگاں شاہ ہندوستان سیدنا سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے. حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کوئی ایسی ذات نہیں کہ جو محتاج تعارف ہو، کسی کو بتانا پڑے کہ خواجہ کون تھے، پوری دنیا جانتی ہے اور پوری دنیا میں خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چاہنے اور ماننے والے موجود ہیں. حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے ولیوں میں سے آپ کا شمار ہوتا ہے. قرآن و حدیث میں خواجہ غریب نواز کا ذکر کہیں پر موجود نہیں ہے. خواجہ غریب نواز کا ذکر قرآن و حدیث میں کہاں سے آئے گا؟ خواجہ بعد کے ہیں، قرآن و حدیث ختم ہو گئے، مکمل ہو گئے، اس کے بعد کے ہیں. تو اب اگر ہم یہ تلاش کریں کہ خواجہ آپ کہتے ہیں، خواجہ کہتے ہیں تو قرآن و حدیث میں خواجہ بتاؤ، قرآن و حدیث میں خواجہ نہیں ہے. لیکن اولیاء اکرام نے اپنے اپنے انداز اور طریقوں سے مختلف نام رکھے ہیں، ابدال، قطب، یہ تو احادیث میں موجود ہیں، لیکن جو سردار ہوتے ہیں انہیں خواجہ کہہ دیا جاتا ہے، جس اولیاء کے سردار تو خواجہ. تو ہم نے انہیں خواجہ صرف اس اعتبار سے کہا کہ وہ اولیاء کے سلطان ہیں، سلطان الاولیاء ہیں، سلطان المشائخ ہیں. اور اگر اس روایت کو دیکھیں کہ اللہ کے رسول کی بارگاہ میں روض رسول پر جب دوسری مرتبہ حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا تو جواب آیا وعلیک السلام یا قطب المشائخ، تو آپ قطب المشائخ ہیں، تو ہم نے خواجہ کہہ دیا. اس زمانے میں ہندوستان میں فارسی رائج تھی، مغل سلطنت آتی جاتی رہتی تھی خواجہ کے بعد، تو پھر انہوں نے خواجہ خواجہ کہنا شروع کر دیا کہ سردار ہے، ولیوں کے سردار ہے، ہر ایک کی بگڑی وہیں سے بنتی ہے اور ہندوستان میں ولایت بھی وہیں سے تقسیم ہوتی ہے، تو خواجہ کہہ دیا. اب قرآن و حدیث میں اگر تلاش کرو گے تو نہیں ملے گا. ہاں، لیکن اگر قرآن و حدیث میں اولیاء کی شان تلاش کرو گے تو بہت شانیں ملے گی، بہت شانیں ملے گی. قرآن و حدیث میں اللہ نے اولیاء اکرام کی شان بڑی اونچی بیان فرمائی. کہیں فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. سنو دھیان سے، جو اللہ کے اولیاء دوست ہیں انہیں نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے نہ کسی چیز کا غم ہوتا ہے. اور عام لوگوں کو حکم دیا کہ اے ایمان والو تقوی اختیار کرو، پہلے متقی بنو اور پھر سچوں کا ساتھ پکڑو. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اللہ کو کیا ضرورت تھی یہ حکم دینے کی؟ اللہ بس اتنا اللہ اور رسول کی پیروی کرو کافی ہے نا. ہاں، قرآن کی پیروی کرو کافی تھا، اللہ اور رسول کی پیروی کرو کافی. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ کی کیا ضرورت؟ اللہ تعالیٰ جانتا تھا، وہ عالم الغیب والشہادہ، تو جانتا تھا قرآن و حدیث کی پیروی کروانے کے لیے صادقین کی ضرورت ہے،
وَكُنُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, اسلام یا آخری نبی اگلی امتوں میں یہ حکم نہیں دیا کہ وَكُنُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, اگلی امتوں میں حکم نہیں ہوا کہ تم سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, کسی کو نہیں. حالانکہ اولیاء اس امت میں بھی تھے, لیکن وہ ولی صرف اپنے لیے ولی تھے, لوگوں کے لیے کوئی, لوگوں کے لیے کچھ نہیں, جو بھی کیا اپنے لیے کیا. اور رب نے حکم بھی نہیں دیا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, لیکن جب یہ امت آئی, اللہ جانتا تھا میں آخری نبی بھیجنے والا ہوں, ان کے بعد نہ کوئی نبی ہوگا, نہ کوئی نئی کتاب, نہ کوئی نئی شریعت آئے گی, نبیوں کا سلسلہ بند ہو گیا, تو پھر امت کو سہارا کون دے گا؟ 124,000 کم و بیش انبیاء اکرام بھیجے. کیوں بھیجے؟ کہتے ہیں لوگوں کی رہنمائی کے لیے, کتاب کافی تھی, کتاب کافی تھی. کہیں کتاب کافی نہیں, کتاب پڑھنے کے لیے اور اس کا نمونہ دکھانے کے لیے انبیاء اکرام تھے. تو ٹھیک ہے وہ صرف اعمال کر کے بتا دے ایسا ایسا کرنا ہے, ایسے نماز پڑھنی ہے, ایسے روزہ رکھنا ہے, ایسے یہ معجزات کیوں دیے انبیاء اکرام کو؟ معجزات کیوں دیے؟ کہا تاکہ جہاں کہیں لوگ بگڑیں, خراب ہوں, انہیں نہ مانیں, ضد پر اڑ جائیں, تو پھر وہ معجزہ دکھائیں تو قدموں میں گر جائیں. اب 124,000 انبیاء اکرام کم و بیش آتے رہے, انبیاء معجزات دکھاتے رہیں, سب سے زیادہ معجزات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے. اب سرکار کے بعد کوئی نبی نہیں تو معجزہ کون دکھائے گا؟ کہتے ہیں انبیاء کے معجزات ہی کا سلسلہ اولیاء کی کرامتیں ہیں, انہی کا سلسلہ. یہ کرامتیں یہ کوئی نئی چیز نہیں, چیز وہی ہے, چیز پرانی ہے, بس نام بدل گیا. نبی سے ہوئی تو معجزہ, ولی سے ہوئی تو کرامت ہے, اور کام بھی وہی ہے. تماشا دکھانے کے لیے نہیں, ٹکٹ دے کر باہر ٹکٹ باری نہیں لگائی, بھائی کرامت دیکھنی ہو تو اتنے اتنے کی ٹکٹ خرید کر آؤ, کرامتیں دکھائی جائے گی. نہیں, کرامتیں یوں نہیں دکھائی گئی کہ چلو کھیل تماشا دکھا دیا. آج کل جادوگر آتے ہیں شہر شہر تو وہ کھیل تماشے دکھاتے ہیں, تو ٹکٹ لگائی جاتی ہے باہر, اور پھر وہ ایسے کارنامے کر کے دکھاتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے ارے ایسے کیسے ہو گیا, ایسا کیسے. کچھ لوگوں کو پتا چلتا ہے وہ کیا ٹرک یوز کرتے ہیں, کسی کو نہیں پتا. چھوٹے بچے سمجھتے ہیں یار کیا کر دیا بندے نے, کمال کر دیا. ہم بھی چھوٹے تھے تو ہم سمجھتے تھے یہ کیسے کرتا ہوگا, بڑے ہوئے تو پتا چلا یہ ساری ٹرک ہوتی ہے. بنگال کا کالا جادو بڑا مشہور ہے, تو کالے جادو سے بڑی ٹرکیں کی جاتی ہیں, بہت سے جادو دکھائے جاتے ہیں. تو یہ سارے لوگ ٹکٹ لگا کر کرتے ہیں, اب لوگوں کو تماشا دکھاتے ہیں. اولیاء تماشا نہیں دکھاتے, وہ تو اپنے آپ کو چھپاتے ہیں, جب تک رب چاہتا ہے چھپاتے ہیں, بس عبادت و ریاست میں لگے رہتے ہیں. آدھی زندگی گزار دیتے عبادت و ریاست میں, سیر و سیاحت میں, اللہ کا قرب حاصل کرنے میں, پھر رب کی جانب سے اشارہ ہوتا ہے اے بندے صرف عبادت عبادت نہ کر, میری مخلوق کو بھی عبادت کی راہ پر لے آ, میری مخلوق کو بھی راہ دکھا, اسے بھی تاریکی سے نکال کر نور میں لے آ, روشنی میں لے آ. تو پھر یہ چل پڑتے ہیں اور چل کر اے چلو ادھر آؤ میں تمہیں ایک کرامت دکھاتا ہوں, مان لینا میری بات. نہیں, ہاں وہ تو صرف دعوت دیتے ہیں, وہ تو محنت کرتے ہیں, دعوت دیتے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو, یہ کیوں کرتے ہو, وہ کیوں کرتے ہو, وہ منانے کی کوشش کرتے ہیں. پھر اگر کوئی ضد اور ہٹ دھرمی کرتا ہے, نہیں مانتا, تو اولیاء کرامت دکھاتے ہیں, اور وہ بھی ان پر اللہ ان کے ہاتھ پر کرامتیں جاری فرماتا ہے, اللہ جاری فرماتا ہے. اب اگر کسی کو اولیاء کی کرامت کا انکار ہو تو اسے رب کی قدرت کا انکار ہے. اچھا, دوسری بات, تمام انبیاء مرسلین میں سب سے افضل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور تمام انبیاء کی امتوں میں سب سے افضل امت امت مصطفیٰ ہے. تو اگلے تمام امتوں کے اولیاء میں سب سے افضل اولیاء اس امت کے اولیاء ہیں. تو پھر کیا وجہ ہے, پھر کیا وجہ ہے کہ اگلی امتوں کے اولیاء کی تو کرامتیں ہوں اور اس امت کے اولیاء کی کرامت نہ ہو, پھر کیا وجہ ہے؟ ہاں بس یہ فرق ہے کہ وہ پہلے گزر چکے تھے تو قرآن و حدیث میں ان کا ذکر ہوا, ہمارے اس امت کے اولیاء بعد میں آئے, ان کا ذکر قرآن و حدیث میں نہیں ملے گا, ان کا ذکر کتابوں میں ملے گا.
जिन्होंने देखा, उलमा ने देखा, बयान किया, किताबों में लिखा, हम आज तक उसे बयान कर रहे हैं। और ये किताबें लिखी इसलिए गई, इसीलिए लिखी गई है कि भाई ताकि ये एक सिलसिला चलता रहे, महफूज रहे। जब वो किताब गायब हो जाएगी, वो वाकयात भी गायब हो जाएंगे। अगर मिसाल के तौर पर ख्वाजा गरीब नवाज के ताल्लुक से, या गौसे आज़म के ताल्लुक से, या किसी वली के ताल्लुक से अगर किताबें जला दी जाए, गर्क कर दी जाए, ख़त्म कर दी जाए, दुनिया में बाकी ना रहे, तब भी ये सिलसिला ज़बान दर ज़बान चलता रहेगा, चलता रहेगा। लेकिन आगे आने वाली जो नस्लें हैं वो सवाल करेंगी, भाई तू कहाँ से बोल रहा है, वैसे ही मुँह उठाकर बोलना शुरू कर दिया, वैसे ही बोल रहा है। तो उस बंदे के पास जवाब नहीं होगा कि मैं कहाँ, भाई ये तो सुनते आ रहे हैं और बोलते जा रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, हर सुनी ही बात का यकीन नहीं किया जा सकता। हाँ, लेकिन जब किताबों में मौजूद हैं, फिर आपको हो सकता है उस आलिम से गलती हो गई हो। इमाम राफ़ई ने वाक़या बयान किया अपनी किताब में 500 साल पहले, 600 साल पहले, इमाम राफ़ई ने अपनी किताब में वाक़या बयान किया, हो सकता है इमाम राफ़ई से गलती हुई हो, तो फिर महफूज क्या रहेगा। हो सकता है सहाबा से गलती हुई हो, सहाबा आसमान से उतरे हुए तो नहीं थे ना, हो सकता है सहाबा से गलती हुई हो तो कुरान सच्चा नहीं, हो सकता है सहाबा से गलती हुई हो अहादीस सच्ची नहीं, हो सकता है इमाम बुखारी से गलती हुई हो अहादीस सच्ची नहीं, बुखारी से भी हट जाओ, मुस्लिम छोड़ दो, हो सकता है इमाम मुस्लिम से गलती हो गई हो, तो फिर भरोसा किस पर रहेगा। तो ये बात तो ऐनात की बात है। अल्लाह जब दीन लेता है तो अकलें छीन लेता है, फिर बंदा ऐसी उल्टी सीधी बातें करता है। बहरहाल बात यह है कि ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अताए रसूल हैं, अल्लाह के रसूल ने हिंदुस्तान को अता किया है, अताए रसूल हमारे लिए हैं कि रसूलुल्लाह की अता। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का शुमार औलिया इकराम में है, बहुत सी आपकी करामतें भी हैं, लेकिन जो असल मकसद औलिया के इस दिन को मनाने का है वो ये कि उनकी तारीख को याद रखा जाए, उनके कारनामों को याद रखा जाए और उनके नक्शे अमल पर अमल किया जाए। वो उन्होंने जैसे काम किए वैसे अमल हम करें, वैसे हम अमल करें। अभी कल ही मैंने सुलेमानी मस्जिद में तकरीर थी तो मैंने वहाँ भी कहा कि हम लोग जब औलिया की करामतें सुनते तो हम क्या सोचते हैं, हमारी सोच क्या होती है, अरे वो तो गौसे आज़म थे, वो तो ख्वाजा गरीब नवाज थे इसलिए ऐसा हुआ, वो तो सहाबा इकराम थे इसलिए ऐसा हुआ, वो तो रसूलुल्लाह थे इसलिए ऐसा हुआ। हम तो आम आदमी, हम क्या कर सकते नहीं, ये सारे औलिया वो भी पहले आम थे, अरे इसमें कितने शराबी और जुआरी भी थे, कितने गुनहगार थे, लेकिन जब उन्होंने सच्ची तौबा की और सच्ची तौबा करके अल्लाह रसूल की इताअत फरमाबरदारी की, अपने आप को रसूलुल्लाह और अल्लाह की इताअत में लगाया, तो अल्लाह ने ये कमाल अता फरमा दिया, अल्लाह ने ये कमाल अता फरमाया कि साहिब करामत हो गए। बिशर हाफी बड़े मशहूर हैं, बिशर हाफी हबीब अजमी का वाक्य मैंने थोड़े दिन पहले बयान किया था। हबीब अजमी सूद का कारोबार करते थे, लेकिन तौबा की तौफीक भी मिली और फिर वो कमाल मिला कि घर सारा सामान खुद ही पहुंच जाता था अल्लाह की जानिब से बगैर कुछ कमाए। हज़रत बिशर हाफी शराब का कारोबार करते थे, लेकिन एक दिन तौफीक मिली, तौबा की, विलायत का आला मकाम हासिल हो गया। ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो यानी हम ये जो अय्याम मनाते हैं मकसद ये है कि उनकी ज़िंदगी जाने और उनके नक्शे कदम पर चले। अब करामत अगर मैंने बयान की कि ख्वाजा ने मिसाल के तौर पर ख्वाजा ने अना सागर जो है कासे में भर दिया, तो ये सुनकर हमें तो अना सागर कासे में नहीं भरना, पुरना नदी को हम कह के आ जा कासे में आ जा नहीं होना, वो नहीं करना हमें। हाँ, लेकिन हमें क्या करना है कि ख्वाजा ने ये सारे कमालात दिखाए, ख्वाजा को ये कमाल कहाँ से मिला, ख्वाजा को ये कमाल कहाँ से मिला, आप साहिब करामत कैसे बन गए। जब माँ के पेट से पैदा हुए थे और बड़े हुए थे तब तो आम बच्चे थे, आम नौजवान थे, लेकिन फिर वालिद का इंतकाल हुआ, पवन चक्की और बाग छोड़ा था, बाग में काम करते थे, बाग की देखभाल करते थे, उसी पर गुजर बसर हो रही थी।
फिर इब्राहिम कंदोजी जो मजहब बुजुर्ग थे, उन्होंने एक खली का टुकड़ा, खली किसे कहते हैं मैं आपको बताऊं, सरसों जो होती है ना, राय, सरसों पीली होती है, काली हो तो राय है, पीली हो तो सरसों, सरसों का तेल, सरसों से तेल यानी उसे घुमा फिरा कर तेल निकाल दिया जाता है, जब तेल निकल गया तो जो भूसी बच गई ये है खली, अब उसी को गोंद कर रोटी बना दी जाए, उसी खली की, तो यह है खली का टुकड़ा, उसी की रोटी बना दी गई, तो ये उसका एक टुकड़ा था, वो उन्होंने चबा कर दिया, ख्वाजा ने खाया, दिल की दुनिया बदली, इनकलाब पैदा हुआ, और इनकलाब आया तो फिर पहला काम क्या किया, अपना बाग भी बेच दिया, अपना अपनी पवन चक्की भी बेची, और सारा माल अल्लाह की राह में खर्च कर दिया, फकरा मसाकिन पर खर्च कर दिया, हमारी तरह नहीं कि जमा किया, बैंक बैलेंस किया, फ्यूचर का सवाल है, हाँ फ्यूचर का सवाल, हमारा तो बस एक ही फंडा, एक ही मसला है, अगर हम इतना खर्च करेंगे हमारे बच्चों का क्या होगा, उनकी स्कूल की फीस का क्या होगा, अगर कभी हम बीमार पड़ गए, आजकल लोगों को बड़ा टेंशन है, मुझसे आकर अक्सर यानी पूछा कर हजरत ये मेडिक्लेम का क्या मसला है, मेडिक्लेम ले सकते कि नहीं ले सकते, मैंने कहा नहीं ले सकते, जायज़ नहीं है, हद कुछ तो रास्ता निकालो, बड़ा फ़ायदा है मेडिक्लेम में, बड़ा फ़ायदा है, हाँ क्या फ़ायदा, कि अगर कभी सख्त ख़तरनाक बीमार हुए तो फिर जितना खर्चा है ना वो सब जितने का क्लेम होगा वो आ जाएगा, पैसा आ जाएगा, तो हमको ज़्यादा पैसा यानी बच जाएगा हमारा, तो इसलिए कुछ तो रास्ता निकालो, मगर अल्लाह के बंदे तू ये तमन्ना क्यों करता है कि ख़तरनाक बीमारी में आ जाए, तमन्ना क्यों करता है, तो अल्लाह पर उम्मीद रख, अल्लाह तुझे सेहत अता फरमाए, तंदुरुस्ती अता फरमाए, मरते दम तक तुझे अस्पताल का मुंह न देखना पड़े, तू सिसक सिसक कर ना मरे, अच्छा खासा चलता फिरता दुनिया से चला जाए, दुआ कर अल्लाह से उम्मीद रख, और अल्लाह ताला फरमाता है, हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाता है, रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाता है कि जो बंदा मुझसे जैसा गुमान रखता है मैं उसके लिए वैसा ही हो जाता हूं, जैसा गुमान, अब आपने मेडिक्लेम लिया कि अगर कभी सख्त बीमारी हो गई तो काम आएगा, तो फिर अल्लाह तुम्हें सख्त बीमारी में मुब्तला फरमाएगा, कि तूने उम्मीद ही ये रखी है, तो वो उम्मीद ही छोड़ दो, वो रखो ही मत, मेडिक्लेम का सिलसिला नहीं चाहिए, इस ये जायज़ क्यों नहीं है उसकी वजह बता दो, इसलिए कि आप 1000-1200 का जो क्लेम लेंगे, 900-1000 का जो भी क्लेम लेंगे एक साल के लिए, अकेले इंसान के लिए या फैमिली के लिए अलग अलग प्लान होते हैं, आपने क्लेम लिया, साल ख़त्म, आप बीमार नहीं पड़े, आपका बड़ा खर्चा नहीं आया, तो वो पैसा गया, तो मुसलमान का पैसा ज़ाय हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, मुसलमान का एक रुपया भी बर्बाद हो ये इस्लाम को गवारा नहीं है, ये बर्बाद हुआ आपका पैसा, 1000 रुपये आपने वैसे ही दे दिया बगैर किसी वजह के, बगैर किसी काम के ऐसे ही दे दिया, और वो भी जुआ खेल कर, आप क्या जुआ खेले, आप ये जुआ खेले कि अगर बीमार पड़ा तो काम आएगा, ये तो जुआ है, एक मौहूम सी उम्मीद है, हो सकता है काम आए, नहीं काम आया तो गया, पैसा गया, डूब गया, हालांकि दुकान वगैरह का जो इंश्योरेंस होता है उसमें भी यही होता है, गाड़ी का इंश्योरेंस होता है उसमें भी ये होता है, अब गाड़ी के इंश्योरेंस में तो हम मजबूर हैं, गवर्नमेंट का कानून है तो मजबूरी है, करवाना पड़ता है, चलो उसको हटाओ, लेकिन जहां मजबूरी नहीं है वहां हमें जाने की ज़रूरत भी नहीं है। बहरहाल तो ख्वाजा गरीब नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सारा माल फ़ुक़रा मसाकिन पर खर्च कर दिया, सब लुटा दिया, और फिर चले इल्म हासिल करने, पहले आपने अपने शहर में इल्म हासिल किया, फिर आप बगदाद, खुरासान, समरकंद वगैरह भी गए, वहाँ भी इल्म हासिल किया, आपके जो ख़ास उस्ताद, बहुत से उस्ताद हैं, ख़ास जो है वो हज़रत हुस्सामुद्दीन अलैहि रहमतुल रिज़वान हैं कि जिनसे सारा इल्म हासिल करके आप फारिग हुए, आलिम फाजिल हो गए, और जब फारिग हुए अब सोचते हैं कि वो ज़ात, यानी अभी तो सिर्फ इल्म हासिल किया, ज़ाहिरी इल्म हासिल किया, अब वो चाहिए कि जो हाथ पकड़कर रब तक पहुंचा दे, हाथ पकड़कर रब तक पहुंचा दे, वो चाहिए, और हर ज़माने में हर इंसान को ऐसे किसी की ज़रूरत पड़ती है, रसूलुल्लाह के बाद अल्लाह के रसूल को ज़रूरत नहीं है कि उनका हाथ तो डायरेक्ट रब से मिला हुआ है,
वो तो मखलूक और रब के दरमियान वास्ता है, एक हाथ रब की तरफ एक हाथ उम्मत की तरफ, मखलूक की तरफ, ये हाल है। लेकिन रसूलुल्लाह के बाद जितने भी हैं सबको एक हाथ की ज़रूरत है। सिद्दीक अकबर को रसूलुल्लाह के हाथ की ज़रूरत है ताकि वो अल्लाह तक पहुँच जाए। हमारे फारूक उस्मान और अली को उस हाथ की ज़रूरत है कि वो अल्लाह तक पहुँचा दे। उन्होंने रसूलुल्लाह का दामन थामा, तमाम सहाबा ने रसूलुल्लाह का दामन थामा, तो ताबईन ने सहाबा का दामन थामा है, ताबईन ने सहाबा का थामा, सहाबा के हाथ में हाथ दिया, तो फिर तबे ताबईन ने ताबईन का दामन थामा। ये सिलसिला चलता रहा और फिर वहां से आज तक ये सिलसिला चल रहा है। आज जब हम अपने पीर के हाथ में हाथ देते हैं तो फिर जानते हैं ये पीर कहता है मैंने तुम्हारा हाथ गौसे आजम के हाथ में दिया, ख्वाजा गरीब नवाज के हाथ में दिया। हाथ तो पीर के हाथ में, अच्छा हाथ तो दूर की बात, भाई मजमा लगा हुआ है, सारे लोग मुरीद बन रहे हैं तो कैसे मुरीद बन जाते हैं? या तो कपड़ा फैला दिया, कपड़ा पकड़ लो सीधा, उल्टा हाथ नीचे सीधा हाथ ऊपर, या अगर कुछ नहीं है कपड़ा तो अपने उल्टे हाथ पर सीधा हाथ ऊपर रखकर ऐसे कर दो और फिर जो पीर साहब बुलवाए बोलते जाओ। अब पीर साहब बुलवा रहे हम बोल रहे हैं, ठीक है, ये तरीका हदीस से साबित है, रसूलुल्लाह से साबित है, ये सुन्नत तरीका है। पीर के हाथ में हाथ देना और बैत करना, हाथ दोनों हमारे हैं लेकिन पीर कहता है ऐसा कर लो और कहो कि मैंने तुम्हारे हाथ में हाथ दिया है, मान लो कि दिया है। कहते अल्लाह के रसूल ने भी ऐसे ही किया था, हज़रत उस्मान गनी मक्का में थे, हज़रत उस्मान गनी मक्का थे, सरकार मक्काम हुदैबिया में थे, सहाबा से बैत ली, ऐ सहाबा आओ अगर जंग हो गई वापस जाना है कि जंग करनी है, का जंग करेंगे मर जाएंगे लेकिन वापस नहीं जाएंगे, कहा तो फिर बैत करो। अब यहाँ सहाबा हाथ में हाथ देकर बैत करे, एक एक आ रहा है हाथ में हाथ देकर बैत कर रहा, हाथ में हाथ देकर बैत कर रहा है, सारे सहाबा ने हाथ में हाथ देकर बैत की। आखिर में जब सबकी बैत हो गई सरकार फरमाते सुनो ये उस्मान का हाथ है, सरकार फरमाते उस्मान मक्का में हैं, फरमाते सुनो ये उस्मान का हाथ है, उस्मान ने मेरे हाथ में हाथ दिया, उस्मान भी बैत करता है कि वो भी मरते दम तक जिहाद करेगा। हाँ तो उस्मान गनी की बैत हो गई, ये सरकार ने बैत की उस्मान गनी की, पता चला ये तरीका सुन्नत से साबित है, हदीस से साबित है। ये बैत की, ये बैत का सिलसिला चलता हुआ हम तक पहुँचा, हम अपने पीरों के हाथ में हाथ देते हैं। हमारा पीर कैसा भी हो, कैसा भी का मतलब ये नहीं कि शरीयत के खिलाफ हो, वो पीर किस काम का जो कहे कि भाई नमाज की कोई ज़रूरत नहीं तो फिर वो पीर किसी काम का नहीं। अगर 10-10 अंगूठियां पहना हुआ हो समझ जाओ ये पीर नहीं, ये पैर है, ये पीर नहीं है ये पैर है, एक मारो भगा उसको, हाँ उसका कुछ काम नहीं है। अगर कोई पीर ऐसा मिल जाए कि जो हजरत अली को अबू बकर से अफजल कहता हो वो पीर नहीं है पैर है, मारो लात उसे, उसकी कोई जरूरत नहीं है, उसकी कोई जरूरत नहीं है। हाँ पीर ऐसा होना चाहिए जो पाबंद शरीयत हो, शरीयत का पाबंद हो, वो नमाज से दूर करने वाला नहीं नमाज से करीब करने वाला हो। पीर हमने पकड़ा ही इसलिए है ताकि वो रब से करीब करे और ये नमाज से दूर करता है। अल्लाह के तो रसूल फरमा, अल्लाह के रसूल तो यूं फरमाए कि बंदा अपने रब से सबसे ज्यादा करीब तब होता है जब वो सजदे में होता है, और वो पीर अगर तुम्हें सजदों से दूर करता है तो पीर नहीं हो सकता है। ख्वाजा गरीब नवाज से अपने मुरीदों को ये नहीं कहा कि मेरे सामने झुको, नहीं कभी नहीं कहा और ना किसी को झुकने दिया ख्वाजा ने, कभी नहीं। हाँ लेकिन हमेशा अपने तमाम मुरीदों को तलकीन फरमाते रहे, ऐ मेरे बच्चों ऐ मेरे मुरीदों नमाज कभी मत छोड़ना, नमाज की पाबंदी करना। तो अब बंदा ख्वाजा के इस कौल पर अमल करे, इस कौल पर अमल करे। ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने चूँकि अल्लाह के वली हैं, उस्मान हारवनी से आपने बैत की, आप मुरीद हुए और फिर अपने पीर व मुर्शिद की 20 साल तक खिदमत करते रहे, और जब 20 साल खिदमत की है फिर उस्मान हारवनी ने कहा बेटा अब जा, अब मखलूक के लिए काम कर, अब मखलूक के लिए काम कर, अभी तक तो सिर्फ पीर की खिदमत करते रहे, पीर का सामान सर पर उठाकर चलते रहे साथ में, हालांकि बड़े बाकमाल हो चुके थे, कमाल तो आ गया था, लेकिन उस्मान हारवनी ने फरमाया खिदमत कर, और एक आध साल नहीं, 2 साल नहीं, 5 साल नहीं, 20 साल खिदमत करवाई ताकि पता चले अदब और खिदमत ही से सब कुछ हासिल होता है। तुम चाहो कि हम अदब भी ना करें, हम खिदमत भी ना करें और सब हमें मिल जाए,
कहते हैं ऐसा नहीं होता। हमारे पास अब इस ज़माने के जो कुछ बुजुर्गान दीन हैं, इस ज़माने के जो हमारे उलमा हैं या कुछ ऐसे हैं, मैं तो कभी नहीं कहता, लेकिन कुछ ऐसे जिनकी उम्र ज़्यादा होती, तो उम्र ज़्यादा होने के बाद क्या वो कुछ भी बोलते हैं? कुछ भी बोलते हैं का मतलब वो कुछ भी यानी गर्म हो जाते हैं, गुस्सा होते हैं, कुछ भी बोल देते हैं। तो कभी कभी क्या बोल देते हैं, आप मुसाफा करने के ऐसे ही खाली हाथ मुसाफा करने आ जाता है, अगर कुछ चाहिए तो दे, हाँ वो बोलते हैं। हालांकि उनको कोई ज़रूरत होती नहीं है, करोड़ों पड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी वो एक यानी एक मिसाल। तो हम बददिल हो जाते हैं, हम क्या समझते हैं यार क्या ये कोई बात है ना, मुसाफा करने के बोले खाली हाथ क्यों आए, है ना, अगर कुछ चाहिए तो हाँ कुछ दे। हाँ भाई ये तरीका है, तू खिदमत कर तुझे बहुत कुछ मिलेगा। आप कहोगे ये देगा, ये इसकी खिदमत करूँगा ये देगा, नहीं ये नहीं देगा इसका रब अता फरमाएगा, ये नहीं देगा उसका रब अता फरमाएगा। जो तुझे तू जिससे मुलाकात कर रहा है वो दे ना दे उसका रब देगा, इसलिए कि अल्लाह ने वादा किया तू मखलूक की खिदमत कर अल्लाह तुझे अता फरमाएगा। रसूलुल्लाह ने पूरी जिंदगी तालीम दी। हज़रत खदीजा ने सरकार के जो औसाफ बयान फरमाए उसमें एक वस्फ ये कि तकसिबुल मादूम, आप तो बेसहारों के सहारा बनते हैं, आप तो लोगों को कमा कमा कर जो नहीं यानी खा सकते उन्हें कमा कमा कर खिलाते हैं, आपका तो ये मकाम है। तो अल्लाह आपको ज़ाया नहीं फरमाएगा, आप भी मखलूक की खिदमत करें अल्लाह आपको भी ज़ाया नहीं फरमाएगा, आपको भी ज़ाया नहीं फरमाएगा। तो ख्वाजा अकरम नवाज़ रज़ियल्लाहु अन्हु 20 साल खिदमत की अपने पीर मुर्शिद की, और फिर उसके बाद अब आज़ाद हुए कहा जाओ अब मखलूक के लिए काम करो, तो फिर चले, और जब चले हैं ना आप हज के लिए गए, मक्का पहुंचे, मक्का में तवाफ़े काबा किया, उसके बाद पहुंचे रोज़े रसूल पर, ये दूसरी बार है, पहले तो अपने पीर मुर्शिद के साथ आए थे, अब ये दूसरी बार, तो वहाँ सलाम पेश किया, जवाब आया वाड़ी का सलाम या खुतबा मशाइख। अब वहाँ से लौटे यानी हुक्म हुआ ए हसन अजमेर, अजमेर जाओ और जाकर दीन का काम करो, तुम्हें इस्लाम फैलाना है, दीन की रोशनी फैलानी। अब ख्वाजा को पता नहीं है कि अजमेर है काम नहीं पता, ये अजमेर राजस्थान के किस जगह में है, किस इलाके में, एरिया में क्या रास्ता है नहीं पता है। अब सोच रहे हैं कॉलेज में नमाज आ गए, सोच रहे हैं कि कहाँ जाना है, ये अजमेर कौन सी जगह होगी, अब तक तो अजमेर है, हाँ रसूलुल्लाह ने भेजा है कि अजमेर जाओ और अजमेर को अजमेर मौला कर दे, अजमेर को अजमेर मुकद्दस कर दे, उसे अजमेर से अजमेर शरीफ करना है, उसमें शराफत और पाकीज़गी पैदा करनी है, तो अजमेर भेजा। अब ये सोच रहे थे कहाँ होगा कहाँ जाना है, कहते हैं कि रात में ख्वाब में सोए, रात में ईशा की नमाज के बाद आँख लग गई। वैसे ख्वाजा का आलम ये था, ये जब आँख लगानी होती तो अल्लाह खुद लगवा देता है, सो जा हाँ मैं तुझे रास्ता बताता हूँ, हाँ और जब तक नहीं दिखाना था तो भी आपका यानी पूरे 40 साल का मामूल ये था कि कभी कमर ज़मीन से नहीं लगाई थी, सोना भी होता तो आराम करना होता तो बैठे बैठे ही ऐसे सो जाते थे, फिर उठ जाते, फिर नमाज के लिए खड़े हो जाते थे, ये हाल था। ईशा के वजू से फजर की नमाज अदा किया करते थे, ये आलम था। लेकिन अब आंख लगी सोए तो अब ख्वाब में सारा रास्ता बता दिया, यहाँ से यूँ चलना है, यूँ यूँ यहाँ से वहाँ जाते हुए यानी यहाँ से चलकर ऐसे पूरा रास्ता बता दिया। अब रास्ता देख लिया, सुबह हुई, आप अपने साथियों के साथ चले, और जब चले तो फिर अब शहर शहर पहले फ़िलिस्तीन पहुँचे, फ़िलिस्तीन से मुल्क शाम गए, मुल्क शाम से फिर ईरान की तरफ आए, ईरान की तरफ से इधर चले दिल्ली की तरफ, तो ये रास्ता इख्तियार किया। तो जानते हैं रास्ते में आते आते आप जहाँ कहीं सुनते फला बुजुर्ग यहाँ हैं मौजूद हैं, आप वहाँ पहुँचते, उनकी खिदमत में हाज़िरी देते, फैज़ हासिल करते, फिर आगे बढ़ते, किसी बुजुर्ग का मसार होता वहाँ हाज़िरी देते, फिर आगे बढ़ते। जब आप मकाम बल्ख में पहुँचे, बल्ख पहुँचे, सफ़र में साथ में चल रहे थे, सारे लोग थे, एक जगह देखा बाग मौजूद है, कहा चलो थोड़ा आराम कर लेते हैं बल्ख में, आराम कर लेते हैं, तो आपने वहाँ आराम किया, सारे लोगों ने पड़ाव किया, और जब बल्ख में उतरे सारे लोगों ने पड़ाव किया, वहाँ एक बंदा था जिसका यानी फलसफ़ी था, साइंटिस्ट, हाँ फलसफ़ी था, उसे यानी कि औलिया अल्लाह से कुछ ज़्यादा मोहब्बत नहीं थी और मानता भी नहीं था, तो ये यानी कि ज़ियाउद्दीन नाम था उसका, फलसफ़ी का ज़ियाउद्दीन नाम था। अब ये बंदा जो है आया यानी कि वहाँ से गुजर रहा था ख्वाजा ग़रीब नवाज़ ने, और ख्वाजा ग़रीब नवाज़ का तरीका ये था कि आप जो है
साथ में तीर कमान रखते थे, नमक की डिब्बी रखते थे, नमक दान रखते थे, और आप जो है जहाँ कहीं भी पड़ाव करते, शिकार करते, और शिकार करके खादिम को दे, भाई इसका इसको भूनो, भून कर नमक डालकर भून लेते, पूरा जानवर ही भून लिया जाता, जो भी शिकार होता वो भूनते, और फिर उसके बाद आप तनाउल फरमाते। ख्वाजा ने कलंग, एक जानवर है कलंग, उसका शिकार किया और दे दिया खादिम को, इसको भूनो, आप नमाज के लिए खड़े हुए। अब वो फलसफी गुजरा, जब उसने देखा कि कोई बुजुर्ग है उधर भूना जा रहा है, कबाब तैयार हो रहे हैं, है ना, पूछा भाई कहाँ से आए हो, क्या बताया यहाँ यहाँ से आ रहे हैं, तो कहा अच्छा तो किसके लिए कबाब बनाए जा रहे हैं, भूने जा रहे हैं, क्या ये जो नमाज पढ़ रहे हैं, अच्छा उनके लिए, कौन है ये, कहा ये ख्वाजा गरीब नवाज, यानी मोइनुद्दीन हसन संजरी इनका नाम है, अच्छा मोइनुद्दीन तो अल्लाह के वलियों में इनका शुमार होता है, अच्छा अल्लाह के वली है, तो वली है तो फिर ये सब कबाब वबाब भून कर कैसे खा रहे हैं, हाँ ये क्यों खा रहे हैं। तो ख्वाजा गरीब नवाज नमाज से सलाम फेरा, है ना, तो ये खड़ा था, ख्वाजा ने उसे देखा, जैसे ही देखा वो थर थर कांपने लगा और गिरा, बेहोश होकर गिरा। अब जब बेहोश होकर गिरा, ख्वाजा नवाज ने फरमाया अपने खादिम से कि पानी लाओ, बिस्मिल्लाह पढ़कर इस पर पानी छिड़को। अब बिस्मिल्लाह पढ़कर खादिम ने पानी छिड़का तो होश में आया, होश में आया तो हुजूर माफ़ फरमा दे, माफ़ कर दें, है ना, माफ़ी मांग लिया, कदमों पर गिरा, ख्वाजा गरीब नवाज ने उठाया। अब ख्वाजा गरीब नवाज ने उसे यानी खुद भी तनाउल फरमाया, उसे भी खिलाया, कलंग का जो कबाब था उसे भी खिलाया, और खिलाया तो फिर उसके दिल की दुनिया तब्दील हो गई है, उसे नूरानियत अता फरमाई, उसे जाहिरी उलूम भी अता फरमा दिए, बातिनी उलूम भी अता फरमाए, और फरमाते हैं अब ये कहता है हुजूर अब मैं आप ही के साथ रहूंगा, कहते हैं मेरे साथ आने की जरूरत नहीं, तेरा काम यहीं पर है, तू यहीं रहकर खिदमत खल्क कर, मैं तुझे यहीं पर अपना खलीफा बनाता हूं। खलीफा बनाकर वहां छोड़ा, आगे बढ़े, बदख्शां पहुंचे, बदख्शां में सुना एक मकाम है, पहाड़ी है, वहां पर उस पहाड़ी पर शायद मैंने जुमा में वाकया बयान किया था, है ना, बदख्शां वहाँ पहाड़ी पर बुजुर्ग है, तो वहाँ पहुँचे, वहाँ गए तो एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई, पैर कटा हुआ था, कटा हुआ पैर था, तो उनसे भी इक्तसाब फैज़ किया, वो छोड़ने आ रहे थे, बाहर निकले तो यानी जब आए थे ख्वाजा तो सोचा था पता नहीं किसका होगा कटा हुआ पैर, अंदर आए, मुलाकात की, बातचीत की, फैज़ हासिल किया, अब रुख्सत हो रहे हैं हुजूर अब मैं चलूँ, कहाँ ठीक है जाओ, तो अब ये रुख्सत के लिए खड़े हुए बाहर छोड़ने के लिए, तो कहते हैं जब बाहर छोड़ने आए तो ये इनका पैर कटा हुआ था, ये लंगड़े थे, लंगड़ाते हुए आए बाहर तक, तो ख्वाजा को सोचा एक पैर कटा हुआ बाहर यानी हड्डी का टुकड़ा पड़ा हुआ है, गल चुका था, और ये इनका भी पैर कटा हुआ है, क्या चलो पूछ लेते, कहा हुजूर ये कटा हुआ पैर किसका, कहा मेरा ही कटा हुआ पैर मेरा ही है, कहा क्या माजरा है हुजूर आपने क्यों अपना पैर काटा, क्या मैं इबादत में यहाँ था, मैंने अल्लाह से अहद और वादा किया था, ए अल्लाह मैं तुझसे सच्ची मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझे छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा, सिर्फ तेरी इबादत करूँगा, कहते मैं इबादतों में लग गया। अचानक एक दिन इस पहाड़ी पर एक खूबसूरत नौजवान लड़की गुजरी, वो यहाँ से ऐसे दौड़ते हुए गुजरी, मैंने उसकी एक झलक देखी तो उसे दोबारा देखने के लिए मैं जल्दी से भागा, दोबारा देखने के लिए जल्दी से भागा, बड़ी खूबसूरत थी, एक झलक मैंने देखी थी तो दिल ने कहा कि वापस देखूं, कहते हैं जैसे ही मैंने ये पैर बाहर रखकर यूं झांका, हातिफ़े गैबी से आवाज़ आई, ऐ मोहब्बत के दावेदार, ऐ मुद्दई मोहब्बत, तुझे तो दावा था मुझसे मोहब्बत का, तू मुझे भूल कर ये बाहर किसकी मोहब्बत में दौड़ा है, कहती आवाज आई, मैंने अपना कदम वापस खींचा, उसे वही काट दिया, उस पैर को वही काट कर फेंक दिया, ए अल्लाह तुझे छोड़कर ये पैर बाहर हुआ था, काट कर फेंक दिया। हमारा काम ये नहीं है, ये बुजुर्गों के हालात होते हैं कुछ ऐसे, इंसान अपना अज्म काटे ये जायज नहीं है, ये जायज ही नहीं है, कोई एतराज और सवाल कर सकता है कि कैसे काट दिया, शरीयत में जायज नहीं है, जायज नहीं है, लेकिन ये हालात होते हैं, कभी इंसान पर ऐसे हालात और कैफियत तारी होती है कि बंदा कुछ कर गुजरता है, उन्होंने पैर काट दिया था लेकिन फिर जिंदगी भर उस गार में इबादत करते रहे, ये हालात देखे। ख्वाजा गरीब नवाज यहाँ से आगे बढ़े, जब यहाँ से आगे बढ़े तो आप समरकंद पहुँचे, हज़रत अबू लैस समरकंदी अलैहि रहमतुल्लाह व रिज़वान, उनके मकान के बाजू में मस्जिद की तामीर हो रही थी, तो आप वहाँ पहुँचे, नमाज अदा की और वहाँ क़याम किया, खाने पीने का इंतज़ाम हुआ, खाया पिया। अब उसके बाद कहते हैं कि मस्जिद की तामीर हो रही थी और लोगों में आपस में जो है कुछ लड़ाई झगड़ा बातचीत हो रही थी, अब बुरा आवाज़ बुलंद हो रही थी, ख्वाजा ने पूछा भाई क्या हो रहा है,
कहीं यहाँ मस्जिद तामीर हो रही है तो किबले के बारे में झगड़ा हो गया है, किबले के बारे में, किबला किधर, उसमें सब कहते हैं भाई इधर किबला है, एक है वो कहता नहीं थोड़ा उधर है, थोड़ा उधर है, इधर है उधर, वो कर रहा था एक बंदा अड़ा हुआ, लोग मना रहे हैं समझा रहे हैं तब भी नहीं सब खाजा गए और जाकर समझाया, नहीं नहीं किबला इधर ही है, सही है ये लोग जो कह रहे हैं वो सही है, किबला इधर ही है वो सही है, नहीं नहीं मैं नहीं मानता किबला इधर है, मेरा ये हिसाब बताता है कि किबला यूँ है त्यों है। ख्वाजा ने उसकी यानी उसका हाथ पकड़ा और हाथ पकड़ कर उसे खड़ा किया, कहा देख क्या नजर आता है, उसे उस सिमत में खड़ा किया, कहा देख क्या नजर आता है, कहते खाने काबा नजर आ रहा है, हाँ खाने काबा इधर ही है, खाने काबा नजर आ रहा है, ख्वाजा ने खाने काबा वही समरकंद में खड़े खड़े उसे दिखा दिया है ना, सारे हिजाब हटा दिए, कहा देख क्या नजर आ रहा है, कहे खाने काबा नजर आ रहा है, समझ गया किबला इधर ही है, किबला इधर ही है, वो मान गया जी हुजूर मानता हूँ कि किबला इधर है। तो ख्वाजा गरीब नवाज ये सफर करते हुए आ रहे हैं, लोगों की हिदायत करते हुए आ रहे हैं, फिर आगे पहुंचे आप एक मकाम पर सब्जाबाग, ईरान का एक मकाम है सब्जाबाग, वहां पहुंचे एक बाग में आराम के लिए तशरीफ फरमा हुए, बड़ा खूबसूरत बाग था, हौज भी था, तो सोचा चलो हौज है वजू वगैरह करके वो नमाज अदा करें, वजू किया नमाज वगैरह पढ़ने लगे, खुद्दाम भी साथ में थे, वो खुद्दाम यानी वो आम खुद्दाम नहीं थे, साथ में बख्तियार काकी थे, हाँ औलिया इकराम, वो खुद्दाम ख्वाजा के खुद्दाम औलिया इकराम थे, हाँ तो कहते हैं कि अब ख्वाजा गरीब नवाज जो है सब्जावार में आपने बाग में क़याम किया, वजू किया हौज पर, सारे लोगों ने वजू किया और फिर नमाज आप पढ़ने लगे और लोग जो है दूसरे सब कामों में लग गए। वहाँ का शहर का सब्जावार का जो हाकिम था बड़ा जालिम आदमी, बड़ा जाबिर और जालिम आदमी था, अब वो जिसका नाम था मोहम्मद यादगार, मोहम्मद यादगार ये बंदा बड़ा जालिम हाकिम शहर था, वो जो खुद्दाम था वो आ रहा था, ये कभी कभी हफ्ता दस दिन में एक बार यहाँ चक्कर मारता था अय्याशी के लिए आता, यहाँ महफिल जमती अय्याशियाँ की जाती फिर वो अपने महल में चला जाता, तो वो आ रहा था तो उसके खुद्दाम जल्दी से आए आगे आगे ताकि साफ सफाई और सारे इंतजाम कर दें, आकर देखा तो यहाँ तो फुकरा की लाइन लगी हुई है, अब उसने सोचा कि इन फुकरा को हटाया जाए, खुद खादिमों ने सोचा कि फ़कीरों को हटाया जाए, तो उन्होंने आजीजी हालांकि वो मुसलमान थे, उन्होंने कहा कि हुजूर अगर आपको तकलीफ़ ना हो तो आप यहाँ से कहीं और तशरीफ़ ले जाएं, वो जो हाकिम शहर है यहाँ आ रहा है ना वो बड़ा जालिम है बड़ा जाबिर है, आपको कहीं तकलीफ़ ना पहुँचा दे। ख्वाजा ने फरमाया तू घबरा मत, तू फिक्र मत कर, आने दे उससे, तू मत घबरा आने दे। कहते वो जब आया और देखा फुकरा को तो बड़ा चिढ़ गया, और वो ऐसा बंदा था जो अबू बकर हत उमर को बड़ी गालियाँ देता था, हत अली को ज़्यादा मानता था और इन्हें गालियाँ देता बुरा भला कहता, तो हत ख्वाजा गरीब नवाज को देखा नमाज अदा कर रहे हैं, अब आकर बड़ा जलाल में खादिमों को डांट रहा था, जब ख्वाजा नमाज पढ़ कर फारिग हुए तो उसने कहा तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आकर, ख्वाजा ने उसे एक नज़र देखा, यहाँ तो बात बात की बात थी नज़र सिर्फ नज़र, हाँ हम तो घंटा घंटा बोल दें तब भी लोगों पर असर नहीं होता, यहाँ तो सिर्फ एक लम्हे की नज़र का कमाल है। ख्वाजा ने नज़र उठाकर जलाल की नज़र से देखा, वो अचानक कांपा और बेहोश होकर गिर पड़ा, जब उसे होश आया तो अब ख्वाजा की बारगाह में तौबा कर रहा है, हुजूर माफ़ कर दें, कदमों में गिरा, ख्वाजा ने फरमाया मैंने तुझे माफ़ किया लेकिन वादा कर अब कभी शेखैन अबू बकर उमर के बारे में बुरा भला नहीं कहेगा, कहा हुजूर कभी नहीं, उनकी मोहब्बत मेरे दिल में आ चुकी है। दलील की ज़रूरत नहीं, समझाने की ज़रूरत नहीं, नज़र की ज़रूरत, नज़र पड़ी तो दिल की दुनिया बदली, जो मोहब्बत नहीं थी वो भी आ गई है, कहाँ आ गई मोहब्बत, अब मैं किसी को सताऊंगा नहीं, मैं तौबा करता हूँ, और हुजूर अब हुकूमत की क्या ज़रूरत, अब हुकूमत की क्या ज़रूरत, आप जहाँ जा रहे हैं मुझे भी अपने साथ ले जाइए, मैं भी फ़कीर बन के आपके साथ रहना चाहता हूँ। ख्वाजा ने फरमाया मोस्ट वेलकम, आ जाओ आ जाओ, आज भी अजमेर में उनका मज़ार मौजूद है, आज भी है ना ख्वाजा मोहम्मद यादगार का मज़ार है ना अजमेर में, ख्वाजा गरीब नवाज के शुमाल इलाके में वहाँ पर आपका मज़ार आज भी मौजूद है, किताबों में ये निशानदेही की गई कि आज भी वहाँ मौजूद है, वो साथ साथ आए थे तो वो भी साथ हो लिए। ये दिल की दुनिया सिर्फ निगाहों से बदलते हैं, इसलिए शायर ने कहा निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी,
ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला फिर हिंदुस्तान आए हैं दिल्ली से होते हुए। तो ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला ने हिंदुस्तान में बहुत सी करामतों का ज़ुहूर हुआ। अनासागर आया और ऊँट बैठे के बैठे रह गए, फिर इजाज़त दी तो उठे, सारे जादूगरों से मुकाबला हुआ, वो सब आपने सुना हुआ है ना। बात तो ये है कि ख्वाजा ने फिर अब आए, अभी रास्ते से आ रहे थे तो क्या कर रहे थे, हाँ तो क्या कर रहे थे, आप शिकार करते और खाने का इंतज़ाम करते। अब हिंदुस्तान ऐसी सरजमीन है, ऐसी सरजमीन में आए कि यहाँ मुसलमानों को बिल्कुल घटिया हकीर समझा जाता, मलिच। मलिच क्या मतलब, कि अगर ये टच भी हो जाए तो जाके नहाना पड़ेगा, अगर ये टच भी हो जाए तो जाकर नहाना पड़ेगा, ये हमारी। और यहाँ मुसलमान थे नहीं, शहाबुद्दीन गौरी आया था, हमला किया था, शिकस्त हुई, हारा, भागा, वापस भागा पृथ्वीराज चौहान से, राय पथूरा उसका दूसरा नाम, पृथ्वीराज चौहान, हाँ ये यानी कि उससे मुकाबला हुआ था, शिकस्त हुई तो भागा था। ख्वाजा गरीब नवाज राजस्थान के रण प्रदेश में सहरा में चल रहे थे, दो चार सिपाही भटकते हुए वहाँ मिल गए, का इधर किधर, का जा रहे हैं अजमेर की तरफ, अजमेर जाना है, का मत जाओ मत जाओ, इसलिए कि हम तो पूरी पूरा लश्कर लेकर आए थे, शहाबुद्दीन गौरी पूरा लश्कर लेकर आया था, शिकस्त हुई, हम सब भाग कर जा रहे हैं, हम भटक गए रास्ता, तुम भी वापस चलो। ख्वाजा फरमाते हैं ऐ सिपाहियों सुनो, तुम्हारा बादशाह शहाबुद्दीन गौरी और तुम्हारा पूरा लश्कर जब आया तो तुम्हें अपनी तादाद पर भरोसा था, अपनी कुव्वत और ताकत पर और अपने हथियारों पर भरोसा था, इसलिए तुम्हें शिकस्त हुई। ये फकीर अल्लाह के भरोसे पर आया है, अल्लाह पर एतमाद करके आया है, तुम्हें घबराने की जरूरत है, तुम जाओ, मैं तो अजमेर की तरफ जाऊंगा। गए हैं, मुकाबले हुए, लोगों ने आपके कदमों में सर झुकाए हैं कि एक मुसलमान हो गए हैं। पृथ्वीराज चौहान से मुकाबला होता रहा, एक पृथ्वीराज चौहान का एक खास आदमी वजीरों में जो उसके साथ बैठा करता था, उठता बैठता था, वो भी बंदा मुसलमान हो गया। और जब वो मुसलमान हो गया और बादशाह को पता चला तो उसे गिरफ्तार करवा लिया गया, खूब सजाएं दी जाने लगी, मारा पीटा जाने लगा। ख्वाजा को पता चला, ख्वाजा गरीब नवाज को जला लाया, फरमाया वो मेरे मुरीद पर जुल्म करता है, जाओ मैंने पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार करके हुकूमत लश्कर इस्लामी के हवाले कर दिया। कहते ये फरमाया, सिर्फ इतना कहा है, उधर शहाबुद्दीन गौरी ने ख्वाब देखा, ख्वाब में क्या देखा, ख्वाब देखा एक बुजुर्ग आए और आकर कहा कि हिंदुस्तान पर हमला करो, जाओ। शहाबुद्दीन गौरी कहते हैं कि लश्कर भी अभी तैयार नहीं, हमले की तैयारी नहीं है, इतना साजो सामान नहीं, लश्कर भी थका हुआ है, उसमें इतनी हिम्मत नहीं कि फिर हिंदुस्तान पर इतने दूर सफ़र करके हमला करे, और अभी एक बार तो शिकस्त हुई, दोबारा हमला करना, कहते फिर शिकस्त हो जाएगी। बुजुर्ग फरमाते हैं तू जा अल्लाह पर भरोसा करके, तुझे इस बार फतह मिलेगी, मैं बशारत देता हूँ। अब आया है, हमला किया, पृथ्वीराज चौहान भागा तो उससे शिकस्त हुई, हारा, वो भागा जमुना के किनारे, सिपाहियों ने वहाँ गिरफ्तार करके बादशाह के सामने पेश किया, उसे कत्ल कर दिया गया। अब शहाबुद्दीन गौरी अजमेर में, उसने जब नमाज का वक्त हुआ, अजान की आवाज आई, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह की नाम की सदाएं बुलंद हो रही थी। शहाबुद्दीन गौरी सोचता है इस कुफ्रिस्तान में, ऐसे इलाके में जहां अल्लाह का कोई नाम लेने वाला नहीं, यहां कहीं दूर से अजान की आवाज आ रही है, कौन है, चलो देखा जाए। पहुंचा, नमाज हो रही थी, शरीक हो गया, नमाज से फारिग हुए, इमाम ने अपना चेहरा फेरा और जब उठा, यानी कि ख्वाजा गरीब नवाज इमाम थे, उठे पलटे तो शहाबुद्दीन गौरी देखकर हैरान है, अरे ये तो वो बुजुर्ग हैं जिन्होंने ख्वाब में आकर बशारत अता फरमाई थी, आजा हमला कर फतह नसीब होगी। ख्वाजा ने शहाबुद्दीन गौरी को बुलाया और हमला करवाया और उसे फतह ख्वाजा ने अता फरमाई थी। तब से आप चाहते तो आप हुकूमत करते, आप बादशाह बनते, लेकिन नहीं, आप बादशाह नहीं बने, आपने चाहा कि दुनिया की हुकूमत, हिंदुस्तान पर दुनियावी हुकूमत कोई बादशाह करे, मैं तो रूहानी हुकूमत करूंगा, जो बादशाह होगा जब तक जिएगा हुकूमत करेगा, मेरी रूहानी हुकूमत रहती दुनिया तक कायम रहेगी, कयामत तक कायम रहेगी। आज भी हिंदुस्तानियों के दिलों पर ख्वाजा की हुकूमत है, ख्वाजा की हुकूमत है। ख्वाजा गरीब नवाज
और रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गरीब नवाज कहा जाता है। ये गरीबों को नवाजने वाले हैं। क्यों गरीब नवाज कहा जाता है? अजमेर में जब क़याम हो गया, आप रहने लगे तो और मुसलमानों की तादाद बढ़ गई। अब हाल ये है कि ख्वाजा के दरबार से लंगर आम हो गया, दोनों वक्त फ़ुकरा को खिलाया जाता है, दोपहर में भी रात में भी दोनों टाइम लंगर चलता है। ख्वाजा के पास ये दौलत कहाँ से आ रही है? बावरची आता, हुजूर सामान लाना है लंगर बनाने के लिए, फरमाते जा मुसल्ला उठा, उसके नीचे से जितनी ज़रूरत है उतना उठा कर ले जा, जितनी ज़रूरत है ले जा। वो ले जाता, दोपहर रात का खाना बनता, सारे अजमेर के फ़ुकरा मसाकीन खाते पीते। आज भी अजमेर के फ़ुकरा मसाकीन ख्वाजा अजमेर के दरबार में पलते हैं, वहाँ से पलते हैं। ख्वाजा गरीब नवाज के दरबार से लंगर चलता, दोनों वक्त खिलाया जाता, लेकिन ख्वाजा खुद 7 दिन में सिर्फ एक बार खाते हैं, 7 दिन में एक बार, और वो भी क्या खाते? कहते हैं कि रोटी 20 से 25 तोला, 20 से 25 तोला रोटी वज़न करके, 20 तोला वज़न किया, हाँ भाई इतनी रोटी खानी है, पानी में भिगा कर फिर वो रोटी खाते थे, पानी में भिगा कर खाते थे। तो ख्वाजा गरीब नवाज ने फ़ुकरा मसाकीन की खूब मदद की, खिलाया पिलाया। हमेशा एक गरीब औरत आई, हुजूर हाकिम यानी कि अजमेर के हाकिम ने, जो मुसलमान था है ना, अब तो इस्लामी हुकूमत थी, क्या इस अजमेर के हाकिम ने मेरे बेटे को बिला कसूर के उसे फांसी दे दी है, मैं मेरा एक का एक सहारा था, एक ही लड़का था, हुजूर कुछ कीजिए। ख्वाजा गरीब नवाज गए, कहा चलो मुझे ले चलो अपने बेटे पास, वहाँ ले गए। कहते जब वहां पहुंचे, सूली पर वो टंगा हुआ था, ख्वाजा गरीब नवाज ने सूली से उतार कर उसे लिटाया गया था। ख्वाजा गरीब नवाज ने जाकर फरमाया, ऐ मुर्दे सुन, अगर वाकई तुझे बेकसूर सूली दी गई है तो मैं तुझे हुक्म देता हूं, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। कहते वो खड़ा हो गया, खड़ा हो गया। ये ख्वाजा गरीब नवाज की गरीब नवाजी है। वो ऐसे गरीब नवाज कि आपके दरबार से कभी कोई गरीब खाली हाथ नहीं लौटा है, हमेशा आपने गरीबों का ख्याल रखा। और अक्सर फरमाते थे, अक्सर फरमाते जब मालदार दावत देते, आप कहते जरूरत नहीं है, मुझे दावत की जरूरत नहीं है। और जब लोग पूछते हैं हुजूर आप क्यों नहीं जाते, फरमाते हैं कि मालदारों के लिए तो बहुत लोग हैं, मालदारों के लिए बहुत हैं, गरीबों का कौन होगा, गरीबों का कौन होगा। आज हमारा ये हाल है, हम गुरबा फुकरा मसाकीन को हम हिकारत से देखते हैं। अपने अल्लाह के रसूल की हदीस मुबारक सरकार इरशाद फरमाते हैं, सबसे बुरा वलीमा वो है, सबसे बुरी वलीमे की दावत वो है जिसमें गरीबों को दावत न दी गई हो। आज तो हम चेहरे देखकर दावत देते हैं, करोड़पतियों लखपतियों को, मालदारों को दावत दी जाती है, उससे कोई लेना देना नहीं, लेकिन चूंकि वो शहर का बड़ा अमीर है तो उसे तो दावत देनी पड़ेगी। हाँ, लेकिन गरीब जिसे कोई पूछने वाला नहीं, इसे कौन पूछता है, इस गरीब को कौन बुलाता है, इससे हमें क्या लेना देना। जहां से माल मिलता हो, जहां से कोई दुनिया का फायदा मिलता हो, उसे दावत में बुलाओ, इसका कोई फायदा नहीं। उसे दावत में बुलाओ कि जिसे कोई ना पूछता हो, और सिर्फ नीयत रखो अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह की रजा के लिए तुम उन्हें बुलाओ और खिलाओ, अल्लाह तुमसे राजी हो जाएगा। हम साहिब करामत हो ना हो, हम अल्लाह तबारक व तआला हमें वो आला मकाम, ख्वाजे ख्वाजगान के मकाम पर, गौसे आजम के मकाम पर हम पहुंचे ना पहुंचे, लेकिन अल्लाह की कसम अगर आप इनके नक्शे कदम पर चलेंगे तो अल्लाह तुम्हें साहिब करामत बना देगा, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें खैर व बरकत अता फरमाएगा, तमाम परेशानियां दूर फरमा देगा। ख्वाजा गरीब नवाज ने जो गरीब नवाजी की, ऐसे बहुत से वाकियात हैं कि जहां ख्वाजा गरीब नवाज ने फ़ुकरा मसाकीन की हमदर्दी की है, आपने उनकी दस्तगीरी की है और सरकार की सुन्नत पर अमल किया। तो दोस्तों हमें भी चाहिए कि हम फ़ुकरा मसाकीन का ख्याल रखें। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज फरमाते हैं, आपके यानी मलफूजात जो है, जो आपने मुरीदीन को तालीम फरमाई उसमें आप फरमाते हैं कि एक दिन मैंने मुराकबा किया, गौर व फिक्र किया, और मैंने ये एक यानी पता लगाने की कोशिश की, मैंने चाहा कि मैं ये जानूँ ऐसा कौन सा अमल है कि जिसके ज़रिए अल्लाह का कुर्ब सबसे ज़्यादा हासिल होता है। कहते मैंने जब मुराकबा किया तो पता चला सबसे ज्यादा सवाब लोगों को खाना खिलाने में है, लोगों को खाना खिलाने में है। और खुद सरकार फरमाते हैं तुतइमुत्तआम व अफशुस्सलाम, तुम खाना खिलाओ, लोगों को खाना खिलाओ और सलाम आम करो, अल्लाह तुम्हें ईमान कामिल की दौलत अता फरमा देगा, ईमान कामिल अता फरमा देगा। हमें चाहिए कि हम ख्वाजा गरीब नवाज की जहां सीरत सुने, उनका जश्न उर्स मनाएं और उनके दिन को याद
याद करें, तो हमें चाहिए कि हम फुकरा मसाकीन का ख्याल, ख्वाजा को याद करके हम फुकरा मसाकीन का ख्याल रखें। और उस ख्याल रखने में सिर्फ नीयत ये हो कि हमारा रब हमसे राजी हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए। शादी हो तब भी फुकरा गरीबों को, फकीर का मतलब वही नहीं कि जो सिर्फ भीख मांगने वाले हो, नहीं, हर वो गरीब के जिसे कोई ना पूछता हो, जिसके घर में दो वक्त का खाना मैसर सही से ना होता हो, वो सूखी रोटी और प्याज नमक खा लेता हो, नमक मिर्ची से अपना गुजारा करता हो, तुम पहले उसे दावत दो फिर मालदारों को दावत देना। मालदारों को दावत नहीं देनी, नहीं दो, लेकिन पहले फुकरा मसाकीन को दो और उसके बाद सबको खिलाओ, अल्लाह ताला तुमसे राजी हो जाएगा। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।